फ्रेश होना है यहाँ पे। पूरा थैंक यू यार भैया। या कुछ काट रहे हैं, मोटा मोटा हो रहा है जगह यार, थोड़ा गौर से देखो ना भैया। देखो दीदी इधर वॉशरूम कहाँ है? मैं यहाँ पे भैया यार वॉशरूम किधर है यार? पैसे लेगा? पैसे लेगा क्या? पता नहीं, पैसे और पता नहीं यार। अरे यार बहुत लपक के प्रेशर बन रहा है यार। हाँ मैं ही हूँ यार। इधर वो बता रहे भैया 5 रुपये मांगेंगे यार, वो 5 रुपये लेंगे। दे दो यार, 5 रुपये देते मेरे को। अब मैं 10 का है तो मैं 5 वापस ला दूंगा भाई यार। इधर वॉशरूम कहाँ है? वॉशरूम यार बहुत लपक के पैसे लेके फ्री में, मतलब ये तो पता नहीं मेरे को फ्री में या पैसे लगे, लेकिन है उधर बहुत लप। थैंक यू भैया। भैया ये फ्रेश होना है यार, फ्रेश होना है यहाँ पे। पूरा थैंक यू यार भैया। भैया भैया अरे हाय कर दो, मजाक कर रहे हो भाई। पीछे वो लगा हुआ। कोई नहीं हाय।